बेगूसराय रेल क्षेत्र से अतिक्रमण हटाने का बड़ा अभियान, 266 अवैध झोपड़ियां और दुकानें हटाई गईं। बेगूसराय रेल सुरक्षा बल आरपीएफ की अगुवाई में शुक्रवार को बेगूसराय स्टेशन के पास बड़े पैमाने पर अतिक्रमण हटाने का अभियान चलाया गया। निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 13 मार्च 2026 को सुबह 11 बजे से शाम 5 बजे तक बेगूसराय स्टेशन के एलसी गेट संख्या 47 और एसी गेट संख्या 48 के आसपास रेल क्षेत्र में ये कार्रवाई की गई। अभियान के दौरान रेलवे की जमीन पर अनाधिकृत रूप से बने झोपड़ियों और दुकानों को हटाया गया। इस कार्रवाई में कुल लगभग 266 अवैध झोपड़ियों और दुकानों को हटाया गया, जिससे रेलवे क्षेत्र को अतिक्रमण मुक्त कराया गया। यह अभियान आईओडब्ल्यू खगड़िया राजकिशोर सिंह के नेतृत्व में चलाया गया। कार्रवाई के दौरान सदर अनुमंडल से नियुक्त दंडाधिकारी अजीत कुमार गोंड भी मौके पर मौजूद रहे और पूरे अभियान की निगरानी करते रहे। अभियान को सफल बनाने के लिए आरपीएफ बेगूसराय के 13 अधिकारी और जवान तैनात थे, जबकि जीआरपी बेगूसराय के 2 अधिकारी और जवान भी सुरक्षा व्यवस्था में मौजूद रहे। पूरे अभियान के दौरान प्रशासन की ओर से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए। आरपीएफ बेगूसराय के निरीक्षक सह पोस्ट कमांडर अरविंद कुमार सिंह ने बताया कि रेलवे की जमीन को अतिक्रमण मुक्त कराने के लिए ये कार्रवाई की गई है और आगे भी ऐसे अभियान जारी रहेंगे ताकि रेल परिचालन और सुरक्षा व्यवस्था सुचारू रूप से बनी रहे।